अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू बर्ड्स लवर 786। ये है आपका अपना चैनल। दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरे डेली की रूटीन की वीडियो देख सकें, और साथ ही साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, क्योंकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो देखने के लिए आपको बेल के आइकन पर क्लिक करना पड़ेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलते हैं दोस्तों आज के टॉपिक की जानिब। आज का टॉपिक है सॉफ्ट फूड, और सॉफ्ट फूड में एक नाम है लूसन। सॉफ्ट फूड में एक नाम है लूसन। जैसा कि मैंने भी ये नाम तो बहुत बार सुना था, लेकिन मेरे शहर रावलपिंडी में मैंने बहुत जगह इसको ट्राई किया, फाइंड करने के लिए कोशिश की, तलाश करने के लिए कोशिश की, लेकिन ये मुझे ना मिला। तो वजह क्या थी कि यहाँ पे उसे लूसन नहीं कहा जाता, जो कि लूसन है यहाँ पे जिसे कहा जाता है वो उसे दूसरा नाम है शटाला, जो कि जानवरों को दिया जाता है, जैसे गाय भैंस। ये खासकर कुर्बानी के दिनों में आपको नज़र आता है। लेकिन जब मुझे पता चला, मैंने पता किया बहुत सारे भाइयों से कि यार ये लूसन क्या चीज़ है, तो उन्होंने मुझे बताया यार ये तो शटाला ये है। लेकिन जो मैंने भाइयों की डिटेल सुनी थी, देखी थी नेट पे, कि ये तो और चीज़ होती है और शटाला कुछ और चीज़ होती है। तो फिर मैंने इसके बारे में बहुत सारे दोस्तों से बात की और इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की। तो मुझे पता चला कि रावलपिंडी शहर में, इस्लामाबाद के आगे पीछे के कुछ शहरों में इसको कुल्फे का साग भी कहा जाता है। तो शायद किसी भाई को इस बारे में पहले पता हो, लेकिन मेरी कोशिश है कि जिन भाइयों को नहीं पता मेरी तरह, मैं उनको इससे गाइड करूं। ये कुल्फे का साग है जो मैंने आज अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड के तौर पे दिया है। तो इंशाल्लाह ताला मज़ीद आने वाली वीडियोस में मैं आपके साथ और सॉफ्ट फूड शेयर करने की कोशिश करूँगा। और सॉफ्ट फूड बर्ड्स के लिए बहुत ज़रूरी है। देखें, जैसा कि मेरे बर्ड्स बड़ी खुशी से आके ये सॉफ्ट फूड खा रहे हैं, और ये इनके लिए बहुत अच्छा है। डेली की रूटीन के साथ एक सॉफ्ट फूड इनके लिए प्रोवाइड करना चाहिए, क्योंकि इससे इनके विटामिन्स पूरे होते रहते हैं। और ख़ासकर ये लूसन जो है, कुल्फे का साग जो है, ये इनके लिए बहुत बेस्ट है। ये इनके अंदर जो भी कमीज और जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उनको पूरा करता है, विटामिन्स पूरे करता है, और इन्हीं विटामिन्स की पूरे होने की सूरत में ही ये हमें नेक्स्ट आने वाली ब्रीड अच्छी ब्रीड देंगे। और मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने बर्ड्स को डेली की रूटीन के साथ कुछ ना कुछ सॉफ्ट फूड में देता रहता हूँ, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में मैं भी आपको बताऊंगा कि मैं इनको सॉफ्ट फूड में और क्या कुछ देता हूँ। तो शुक्रिया आज की वीडियो देखने के लिए।